आयरन बेस इफेक्ट्स की मदद से नूर महल की फन तामीरात को चार चांद लगाया जा रहा है, जो हमारी इल्मी, तहजीबी, सकाफती और रूहानी रिवायात के फरोग में एक काबिल कदर किरदार अदा कर रही है। ये दिलफरेब मनाज़िर एक्सटीरियर बिल्डअप इफेक्ट्स के हैं, जो कि नूर महल की तारीख, इल्म फ़नून, हिकमत और इरफान की शानदार रिवायात की कमी है। ये दिलकश मनाज़िर स्पॉटलाइट इफेक्ट की मदद से हमारे नूर महल को नूरुल ऐन बना रहे हैं, महल की दीवारों को चमकाते और हमारे दिलों को सहलाते हुए ये फायरफ्लाई इफेक्ट्स के नाम से जाने जाते हैं। कैमरे में क्या चीज आ रही है, उसमें क्या बल्ब भी नजर आ रहे हैं, जो लगे हुए हैं ना, चल नहीं रहे अपने अंदर सोए। मौजूदा दौर से दौरे माजी में जाने की अक्कासी टाइम मशीन से की जा रही है, जो हमें तारीख के झरोखों में ले जाने में मदद फराहम करेगी। अपने दरवाज़ों, पुरपेच गलियों, पुरानी आबादियों और मीठी बोलियों के साथ अपने सहराओं, नखलिस्तानों, ऊँटों और गिरदों के साथ अपने महलों, कब्रिस्तानों और मदरसों के साथ अपनी खानकाहों, झोंकों और झरोखों के साथ साथ इस शहर में बहुत कुछ है। महल्लात और बाजारों के साथ अंदर से कदीम और बाहर से जदीद हमारा बहावलपुर पाकिस्तान के सीने में दिल की तरह धड़कता है। अब्बासी खानदान के तमाम हुक्मरानों की तस्वीर बमातौर हुकूमत नूर महल की इमारत पर अपनी धाक बिठा रही है। इस शहर के दरवाजे दिल की तरह सबके लिए खुले हैं। इस शहर ने सबके गले में हाथ डाले हैं। नवाब ऑफ बहावलपुर आले अब्बास है। अबू सफवा इब्ने मोहम्मद ने 750 सदी ईस्वी में अब्बासी खिलाफत की बुनियाद बगदाद के पारा पारा होने के बाद अब्बासी खानदान को मिस्र आना। सुल्तान अहमद दोयम ने मिस्र छोड़कर सिंध में सकूनत किया। इसके 2 साल लग जाते हैं, 1 साल है इसके भी, इसके 5-6 साल। बहावलपुर के आबी निज़ाम की नुमाइंदगी बेराज से की जा रही है, जो कि नवाब अमीर सादिक मोहम्मद खान अब्बासी पंजुम के दौरे हुकूमत में तामीर किए गए। हेड सलमान की, हेड इस्लाम और हेड पंजत को जाहिर करता है। आबी निज़ाम से आने वाली खुशहाली और निज़ाम ज़राअत को महल पर कपास की फसल से जाहिर किया जा रहा है, जो एक मुस्तहकम और मजबूत मईशत की हमासी है।
यहाँ पर यह बात भी काबिल जिक्र है, नवाब ऑफ बहावलपुर ने सूफी शायर हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह को तोहफे के तौर पर एक बहरी जहाज दिया, जो इस दौर में लोगों की आमदोरफ्त का मौसर जरिया था, जिसे सिंध तास मुआहदे के बाद इंडस क्वीन का नाम दिया गया। वही रास्ता है। हाँ, इंडस। 150 मील लंबी बिछाएगी रेलवे लाइन आज भी इंडस वैली स्टेट रेलवेज में एक संगे मील की हैसियत रखती है। बहावलपुर के तालीमी और तिब्बी इदारों की नुमाइंदगी इंस्टीट्यूशनल लोगोस के साथ इमारत पर अरबी जबान के लफ्ज इकरा से की जा रही है। इस दौर के तिब्बी और तालीमी इदारे आज भी अपना एक मुनफरिद मकाम और शनाख्त रखते हैं। मरकज़े इल्म आगाही, फजीलत और करामत का गहवारा, हिकमत व मार्फत का सरचश्मा, ये है हमारा बहावलपुर। 1921 में नूर महल के पहलू में तामीर की गई शानदार मस्जिद इस्लामी फन तामीर का एक मुनफरिद शाहकार है। ये किधर है? Hindu India and Muslim India must be separated, because the two nations are entirely distinct and different. 1947 में क़याम पाकिस्तान को महल की इमारत पर बनते पाकिस्तान के सब्ज हिराली परचम से दिखाया जा रहा है। मुसलमानान हिंद की पाकिस्तान में हिजरत को इमारत पर बनते खाकों से नुमाया किया जा रहा है। तारीख के आईने में झांकने से मालूम होता है कि उस वक्त की हिजरत मुसलमानान बरे सगीर की लाजवाल कुर्बानियों से इबारत है। क्या इफेक्ट डाले हैं? मशरूत इल्हाक पाकिस्तान और रियासत बहावलपुर के परचम के मिलने के अमल से दिखाया जा रहा है। नवाब ऑफ बहावलपुर के पाकिस्तान से इल्हाक के बाद उन्हें मोहसिन पाकिस्तान का लक़ब दिया गया। पाकिस्तान के लिए नवाब सादिक मोहम्मद खान अब्बासी पंजुम की बेलौस और गैर मुतज़लज़ल हिमायत और मदद को सोने के सिक्कों से दिखाया जा रहा है। उस दौर में नवाब ऑफ बहावलपुर की पाकिस्तान से मोहब्बत और अकीदत रोज़े रोशन की मानिद आया है। कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह को नवाब सादिक की तरफ से फराहम की गई डकोटा प्लान और रोल्स रॉयस उनकी मदद से आश्कार किया जा रहा है, जो कि इस बात की नमाजी है कि नवाब ऑफ बहावलपुर एक रोशन और मजबूत पाकिस्तान के अमीर थे। नवाब ना तो पाकिस्तान भी ना होता, नवाब ना तो पाकिस्तान भी ना होता। इलाकाई नक्शो निगार को ब्लू पॉटरी और रीजनल पैटर्न से नुमाया किया जा रहा है। अरसा दराज से बहावलपुर का शुमार सकाफती तौर पर बेपनाह दौलत से मालामाल रियासतों में होता रहा है, जिससे उस दौर में बसने वाले लोगों का रहन सहन, तहजीब व तमद्दुन, मौशरती और समाजी रवादारियाँ आया हैं। सकाफती फन कूज़ागरी में आज भी बहावलपुर को मलका कमाल हासिल है। रिवायती फारसी फन कूज़ागरी को मुगल बादशाहों के तवस्सुत से इस खित्ते में मुतारफ कराया गया।
चोलिस्तान की अक्कासी महल की इमारत पर बनते डेजर्ट से की जा रही है। अजीम सहराए चोलिस्तान बहावलपुर का पाया तख्त है, जिसमें चंकारा हिरन, काला हिरन, नीलगाय, तीतर, तिलोर आज भी इसकी खूबसूरती में इजाफा करती है। चंकारा हिरन और ऊंट आपकी बसातों की नजर। ये भी है ये पार्क एक अलग ना, वो नेशनल पार्क उधर है ये सब। नहीं नेशनल पार्क। आज भी चंकारा हिरन लाल सुहानरा पार्क में उस दौर की याद ताज़ा कर देते हैं जिनको देखकर इंसान कुदरत के इस शाहकार से लुत्फानंदोज होते हैं। सबसे बेस्ट ये इफेक्ट है। इसके साथ मशहूर चोलिस्तान जीप रैली की मंजरकशी की जा रही है। सहराए चोलिस्तान में रात के मंजर को गैलेक्सी इफेक्ट से दिखाया जा रहा है। प्रोजेक्टर पैनासोनिक का था ना। मुस्तकबिल के रोशन इम्कानात लिए बेपनाह शान शौकत और अजमत के साथ आपकी निगाहों के सामने है। पाकिस्तान के आलीशान माजी, रोशन हाल और बेमिसाल मुस्तकबिल का मजहर, ये महल एक पुरअज़्म कौम के शानदार सफ़र का अमीन है। वो कौम जिसके काफ़िले में मौजूद इंसानियत दोस्त मुफक्किर, अहले इल्म, शायर, दानिश्वर, साइंसदान और शानदार खिलाड़ी एक जिंदा किरदार की सूरत में हमेशा ताबिंदा रहेंगे और इन्हीं सितारों से हमारी राहें मुनव्वर हैं। नूर महल माज़ी की तरह मुस्तकबिल में अपनी कलीदी हैसियत ये आज भी मुख्तलिफ तकारीब के लिए पसंदीदा तरीन मकाम है और हर खास व आम की निगाह जब नूर महल इस खित्ते में सियाहों के लिए अहम तरीन जगह और दुनिया भर में पाकिस्तान की शनाख्त का बाइस शहरे दीदाए बरां नूर महल। 13 मिनट का 14 प्रो मैक्स का रिजल्ट ही कुछ और है। रिजल्ट अच्छा है। मेरे तो अभी लेंस लगे हुए उसकी वजह से बड़ा धुंधला है ना, इतना क्लियर आ रहा है। ये आंखों से देखो इतना क्लियर नहीं, आंखों इतना से क्लियर आ रहा है। इसको ज़्यादा क्लियर हो, मेरे लेंस का डैमेज हुए पड़े सारे। सही मुझे लगता है 10 GB की वीडियो बनेगी। लैपटॉप में सेव करके ना वीडियो दोबारा भेजना।